तो देखिए जैसे कि हम आज पढ़ रहे हैं अंकगणित आज अपन शिक्षा अंक गणित अंक अंक संख्या अंक मे क्या संख्या सुरुआती अपन बढ़त अंक गणिता पहला लेसन अपन बढ़त आर अपन बढ़त आज क्या तो बोलेंगे हाउ अभी इतना क्लियर हो गया हाँ तो हमने पिछले लास्ट बार मैंने आपको बोला था नैसर्गिक संख्या समझ में आ गया तो आपको किसी ने भी नींद में उठा के पूछा कि बता बे भाई नैसर्गिक संख्या मतलब क्या होता है या लड़कियों को पूछा लडक निम्मे उठा ते या मेकअप करते हुए लड़कियों को पूछ लिया बता बता नैसर्गिक संख्या मतलब क्या तो क्या बोलना कि ज्या संख्येचा वापर आपण व्यवहारात करतो त्या संख्येला आपण काय म्हणतो नैसर्गिक संख्या म्हणतो ठीक है जसे की विविध वस्तू मोजण्यासाठी मग आपण उदाहरण दिला होता साखरेचा आपण दुकानात जातो त्याला म्हणतो दुकानदाराला असं म्हणतो का की हे साखर दे नाही आपण काहीतरी म्हणतो ना कि आम्ला बाबा एक किलो साखर पाजे है दोन किलो साखर पाजे है कि पांच किलो पाजे है ठीक है तो हा जो अपन अंक बोल अंक अंको एक किलो दौन किलो पांच किलो ये मन तो संख्या तो संख्या में हमने क्या देखा नैसर्गिक संख्या अब हम देखेंगे सम सम संख्या संख्या ज्या समसंख्याला देखा दोन ने दोन ने भाग ने भाग जाना, रहा। भाग जाना रहा। अब देखो जो पोलिस भर्ती दे रहे हैं लड़के लड़कियां ध्यान से देखो अब भाग क्या है अगर ये चीज आपको नहीं पता है तो आप कमेंट कर दो तो मैं वहां से पढ़ाऊंगा आपको बेरीज वजह बाकी गुनाकार भागाकार वही भी हम देख सकते हैं पर हम अगर हम पुलिस भर्ती दे रहे हैं स्पर्धा परीक्षा दे रहे हैं तो हमें भाग पता होना चाहिए इसको हम भागाकार बोलते हैं ठीक है और दोनों भाग जाना सर्व संख्या अपन का मनु समसंख्या आता ज्या संख्य दोन ने भाग जाते संख्य अपन का मनना आहोत दोन सं सॉरी क्या संख्य अपन मनना आहो समसंख्या उदाहरण अभी उसका अगर अपन एग्जाम्पल देखेंगे उदाहरण देखेंगे तो उदाहरण में क्या आएगा दोन चार सहा आठ वो सर आप कुछ भूलने रे हाउ ना यहाँ पे हम क्या लिखेंगे दोन चार सहा आठ व शून्य दोन चार शून्य तो देखो सम संख्या मतलब क्या बोला है सीधा सीधा है सम संख्या समसंख्या ज्या संख्य ने भाग ने भाग जाए समरण का, है सम संख्या। का है? दोन चार सहा आठ सर आपने तो यह सात में लिख लिया अब ये व क्यों लिखा और ये बाद में शून्य क्यों लिखा माने जीरो क्यों लिखा बाद में तो देखो इसका सीधा सा जवाब ये है कि ज्या संख्य एक स्थानी एकक स्थानी संख्य जा संख्या च एकक स्थानी कोण असतो दो चार सहा आठ व शून्य देखो ये चीजें तो दो बार होगी सर नैसर्गिक में तो ऐसा तामझाम नहीं था इतना सारा नहीं था उसमें सीधा ये समझ में आ गया कि देखो नैसर्गिक संख्या मतलब व्यवहारात वापरल्या जाणाऱ्या संख्येला आपण नैसर्गिक संख्या, संख्या म्हणतो किंवा विविध वस्तू मोजण्यासाठी ज्या संख्येचा आपण वापर करतो त्या संख्येला आपण नैसर्गिक संख्या बोलतो जसे की आपण बघा आता एक दोन तीन चार पाच सहा पासून तिथे कोणतीही संख्या असू शकते त्या संख्येला आपण काय म्हणू नैसर्गिक संख्या पण कधी व्यवहारात वापर करताना किंवा वस्तू मोजताना ठीक आहे झालं एवढं समजलं आता मध्ये पहा दोन गोष्टी आल्या दोन भाग जाणाऱ्या किंवा ज्याच्या एकक स्थानी ज्याच्या एकक स्थानी काय असेल दोन चार सहा आठ व शून्य असेल अशा संख्यांना आपण काय म्हणू समसंख्या म्हणू समजा ना आपन, दिमाग मे घ्या सबके या नाही घ्या उपरसे जाणारे दोन ने भाग जाणाऱ्या तो तुम्ही पता हो गया ठीक ने भाग जाणाऱ्या संख्येला आपण काय म्हणू समसंख्या म्हणू आणि ज्या संख्येच्या एकच स्थानी दोन चार सहा आठ आणि शून्य हे अंक येतील तर आपण त्यांना काय म्हणू समसंख्या जसे की एक आहे दो ना है, है। है? लावला, दोन है तीन है ठीक है ये रहता है एकक और ये रहता है दस अक इसके आगे दौड़ेंगे तो क्या शतक फिर हजार ऐसे ऐसे करके आगे आगे है अब ये भी हम पुलिस भर्ती दे रहे तो हमें ये भी पता चाहिए एक दसक शतक अब जो इंग्लिश मीडियम में गए होंगे तो देखो यूनिट यूनिट्रेड थाउजेंड ये आगे आगे बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे बढ़ेगा तो ये उसको क्या बोलेंगे हम एकक स्थान मराठी मध्य तो हमारे देखो ज्या एकक तो संख्या बनते शून्य दोन चार सहा आठ तो ये संख्या अभी अभी देखो ये दस लिखा तो इसके एक स्थान में जीरो है ये यहाँ पे बाईस लिखा याच्या एकक स्थानी काय आहे दोन आहे इथं चौतीस लिहिले आहे याच्या एकक स्थानी काय चार आहे इथं छेपन लिहिले याच्या एक स्थानी काय सहा आहे इथं अठ्याहत्तर आहे याच्या एकक स्थानी काय आहे आठ आहे तर ह्या ज्या सगळ्या संख्या आपण इथे लिहिलेल्या आहेत तर ह्या कोणत्या संख्या आहेत रे ह्या सगळ्या संख्या कोणत्या संख्या झाल्या तर बोलेंगे सर येतो समसंख्या हो बोला था ज्याच्या एकक स्थानी दोन चार सहा आठ व शून्य ती संख्या म्हणजे समसंख्या आणि ह्या सगळ्या संख्येला कितीने भाग जातो दोन ने भाग जातो मनु सम संख्या है इतनी पिक्चर सबके ध्यान में आई या किसी के सर के ऊपर से गई ठीक है अभी गई होगी सर के ऊपर से तो वैसे आप कमेंट में करो ये अजुन खूब सोप्या पद्धति ने समझा करे माला नहीं वाटत कि हेक्षा अजू को सोपी पद्धत ठीक है नसेल डोक्या वीडियो लुनः पुनः बगत बगत प्रैक्टिस करा समझू ठीक है अब हमारी नेक्स्ट पिक्चर है नेक्स्ट पिक्चर में बच्चा को तो अभी सम संख्या हो गई अभी हम लिखेंगे विषम संख्या अभी हम देखेंगे विषम संख्या ठीक है अब विषम संख्या के बारे में क्या ही बोलूं मैं आपको अब आप एक चीज मुझे कमेंट में बताना क्योंकि यहाँ पे मुझे आपको एक टिप भी देना है ठीक है जैसे पहले पहली वाली टिप थी कि यहाँ मैंने नैसर्गिक संख्या में जीरो क्यों नहीं लिखा ये एक टिप हो गई है ये एक टिप देना है आपको टिप देना है तो मैं यहाँ पे ऐसा स्टार कर लेता हूँ ठीक है अब यहाँ पे भी मुझे एक आपको टिप देनी है दूसरी टिप तो आप अगर मैं भूल जाता हूँ वीडियो में तो आप मुझे कमेंट करके याद दिला देना तो मैं वैसे फिर आपको वो टिप कमेंट में या नेक्स्ट क्लास में मैं आपको वैसे बता दूंगा ठीक है इतना क्लियर है सबको सबको समझ में आया ठीक है अब दिमाग को शांत में रख के जवाब आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे विषम संख्या मतलब क्या तो उल्टा है अब विषम संख्या में पिक्चर थोड़ी सी उल्टी है कौन सी कि जा संखेला, जा संखेला, दोने भाग जात संख्या जैसंख्य दो भाग जात नहीं ठीक है ये विरुद्ध किसके है सम संख्या के विरुद्ध में है ये ठीक है समझा सम संख्या में क्या था

नौ पुढ़ गएलो तो है पूरे पंद्रह सग्या संख्य जर दोन ने भाग पूर्ण भाग जो का नहीं देखा यहाँ एक इम्पॉर्टंट शब्द है बलिंगे तो देखो पूर्ण ठीक है ज्या संख्य दोन ने भाग जान नहीं कसा पूर्ण ठीक है संख्यला आपको विषम संख्या में विषम संख्या समझा इतना सबको तो बोलेंगे तो हाव अब आगे देखेंगे बस विषम संख्या में इतना ही ध्यान रखना है ठीक है आगे है हमारी कौन सी संख्या पिक्चर में मूल संख्या आगे हमारी पिक्चर में क्या है मूल संख्या तो सर मूल संख्या मतलब क्या मूल मतलब क्या जमीन से जुड़ी होती है नहीं नहीं नहीं, देखो यहाँ पे क्या है अब हम देखेंगे मूल संख्या तो मूल संख्या में क्या है जैसा ज्या ला अब यहाँ पे एक शब्द है यह शब्दाला पकड़ून ठेवला तो मूल संख्या तुम्हारा समजेल ठीक आहे आणि परीक्षेमध्ये विचारलं तरी तुम्ही विसरणार नाही आगे बात ध्यान में, तो बोलेंगे हाओ, तो चलो जवान आगे बढते मूळ संख्या ज्या संख्येला मी म्हटलं होतं एक शब्द पकडून ठेवायचा काय आहे तो शब्द आहे एक व फक्त तो शब्द कोणता आहे एक व फक्त हा शब्द तुम्ही पकडून ठेवायचा ज्या संख्येला एक व फक्त त्याच संख्येने या बी आम्ही पकडणार काय फक्त त्याच ठीक आहे हे ध्यान्य रखना ये भी ध्यान ध्यान्य रखना एक व फक्त त्याच संख्येने त्याच संख्येने भाग जातो त्याच संख्येने भाग जातो त्या संख्येला आपण काय म्हणू मूळ संख्या खे मूढ़ संख्या समझ लू संख्या इतना क्लियर हो गया सबको देखो सिंपल सी बात है ज्यादा संख्यो कि एक ने भाग जो ज्यादा संख्यला एक ने वक्त संख्यो संख्य मूल संख्या तो सर थोड़ा सा उदाहरण देखे समझाओ ना तो देखो इसका उदाहरण है उदाहरण है दोन सर आपने तो बोला था कि दो तो सम संख्या है हो। पर मैंने बोला था ज्याख्य फिर संख्य ना भाग जातो। तो दोन संख्या ठीक है? है। अब, आगे देखो तीन, तेरा, सत्रा, अब जैसे देखो एक्साम्पल दिया ज्या संख्य फैसले में एक ने वो फिर संख्य में भाग देते उसका उदाहरण देखेंगे दोन ला दोन भाग दिला तो दोन भाग जाए तीन भाग जाए का नहीं चार भाग जाए का नहीं तो अभी देखो और दोन ला एक भाग जाए का जाते एक नी तीन ला भाग जाए का जाते पांच नी एक ला भाग जाते का जाते आनी? पाचला एक ने पण जाते आणि पाचला एक पाच ला पण जाते म्हणजे पाचला फक्त नेच भाग जाते म्हणजे फक्त त्याच संख्येने सातला कशाने भाग जाते सात नेच जाते म्हणजे फक्त त्या संख्येने देखो फक्त त्याच